हाय फ्रेंड, आज हमारे पास है होंडा सेंट्रो। इसमें कस्टमर जी का कंप्लेन है कि कार उनकी स्टार्ट नहीं हो रही है। सबसे पहले मैं चाबी ऑफ किया, चाबी ऑन किया। जैसे कि आप लोग देख सकते हो, इसका फ्यूल लेवल इसमें दिखा रहा है। फ्यूल अभी भी है इसमें, ऑयल लेवल दिखा रहा है, बैटरी भी है, सब प्रॉपर दिखा रहा है। अब मैं क्रैंकिंग कर लेता हूँ, देखते हैं क्रैंक करने पे स्टार्ट होती है क्या। ये कार क्रैंक हो रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रहा है। पहले मैं इसका सीट खोल लेता हूँ, उसके बाद देखता हूँ फ्यूल आ रहा है कि नहीं। सीट मैंने खोल लिया, उसके बाद मैं इसका कपलर निकालता हूँ। ये देखिए कपलर का क्या हाल हुआ है, पूरा कोरोजन से भरा हुआ है। और ध्यान से देखेंगे तो इसके अंदर की एक पिन टूटी हुई है। तो मैं कपलर को इधर एक वायर लगा दिया हूँ, देखते हैं थोड़ा सा पॉइंट मिलेगा तो गाड़ी हमारी चालू होएगी। और मैं ये फ्यूल का लाइन निकाल लिया हूँ, देखते हैं फ्यूल आ रहा है क्या हमारा। मैं कार को एक बार और क्रैंक करता हूँ। कार मैं क्रैंक कर रहा हूँ लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है, देखते हैं फ्यूल आया क्या। ये देख सकते हैं आप लोग, मैंने फ्यूल लाइन निकाल के रखा है लेकिन फ्यूल नहीं आ रहा है। इसका मतलब हमारा फ्यूल पंप मोटर ख़राब है और सप्लाई नहीं जा रहा है उसमें। तो मैं डायरेक्ट इसको सीएनजी पे स्टार्ट करता हूँ। सीएनजी पे स्टार्ट करने के लिए चाबी मैं बंद करता हूँ, चाबी ऑन कर लेता हूँ। और इसमें ये वाली, इसमें ऐसा बटन दिया है, तो ये अभी पेट्रोल पे है। और ये देखिए सीएनजी मोड है, तो इसको मैं बीच में रखता हूँ। ये बीच में रख लिया मैंने, ना इधर ना राइट में ना लेफ्ट में, एकदम सेंटर में रख लिया इसको। बटन को टक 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 आवाज़ कर रहा है, मतलब सीएनजी पे कन्वर्ट हो चुका है। चाबी ऑफ करता हूँ, चाबी ऑन करता हूँ, टक टक इंजन से आवाज़ आया। अब मैं क्रैंक करता हूँ, देखिए कार हमारी स्टार्ट हो गई। अब मैं हल्का सा रेस करता हूँ। तो आप इसी प्रोसेस से अपनी कार को डायरेक्ट सीएनजी में स्टार्ट कर सकते हैं अगर उसमें ऐसा बटन दिया हो तो। लेटेस्ट ये बटन, ये ओल्ड मॉडल वाला सिस्टम है। कार हमारी स्टार्ट है, इसका फ्यूल पंप मोटर डालना पड़ेगा, उसकी पिन टूट गई है जिसकी वजह से सप्लाई अंदर तक नहीं जा रहा है और फ्यूल पंप मोटर ऑन नहीं हो रहा है।